तो ये है लाइफ बॉय, जो कि जम्स को क्लीन करने में बहुत ही ज़्यादा मददगार है। बहुत ही पुराना ब्रांड और ट्रस्टेड ब्रांड है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि फ्री डॉक्टर कंसल्टेशन ले सकते हो कॉल करके। यहाँ पे देख सकते हो कि 100% जो स्ट्रॉन्गर है जम्स से आपको प्रोटेक्शन देने के लिए। और इधर के साइड में आप देख सकते हो कि नेट वेट 46 ग्राम्स होती है। वैलिडिटी की बात करें तो ये जो है 3 ईयर्स की वैलिडिटी इसकी होती है। प्राइस की बात करें तो 10 रुपीज़ की प्राइस होती है। इसकी मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, तो आप जो है इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि वीडियो जल्द ही आने वाली है।